हेलो, नमस्कार, प्रणाम। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे आने के लिए। तो दोस्त, तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, माता पिता की दुआ आशीर्वाद से। तो दोस्त, आज का वीडियो बहुत धमाकेदार होने वाला है। तो दोस्त, आज हम लोग रेसिपी में कुछ अलग बना रहे हैं। देखिए, ये वाला उठे, ये देखिए दोस्त, ये क्या है? ये देखिए, ये सीम है और ये बेसन है। ये दोनों का आज हम बनाएंगे सीम पकौड़ा। इसका आज पकौड़ा बनाएंगे दोस्त। ये देखिए, इसका पकौड़ा बनाएंगे। ठीक है दोस्त, तो वीडियो बने रहिए। तो हमारे बेटी आज बनाएंगे पकौड़ा, सीम पकौड़ा बेसन का। ठीक है दोस्त, तो वीडियो को ऐसे बने रहिए। तो फाइनली दोस्तों देखिए हमारे बेटी बनाने लगी है सीम पकोड़ा। तो दोस्त ऐसे वीडियो पे बने रहिए, तो आपको दिखाएगी सीम पकोड़ा बना के, बेसन का सीम पकोड़ा। इसको हम लोग सीम बोलते हैं। अगर आप लोग पता नहीं इसको क्या बोलते हैं, सब देशों में सब कंट्री में अलग अलग सब भाषा बोलता है, इसको क्या बोलता है मुझे मालूम, लेकिन हमारे इधर बिहार में तो इसको सीम ही बोलते हैं, सीम। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो पे बने रहिए, आज आप लोग को दिखाएंगे सीम पकोड़ा।
तो देखिए दोस्तों, इसको थोड़ा सिझा के उसके बाद इसको बेसन में डुबा के उसके बाद इसका पकौड़ा बनाया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे वीडियो बने रहिए। तो देखिए दोस्तों, बेसन हमें लगाते हैं। तो देखिए इसमें दे दिया हल्दी और नमक स्वाद अनुसार। देखिए दोस्तों, ये पूरा तरह ये सीज गया है। अब इसका बनाएंगे पकौड़ा। तो देखिए दोस्तों, कितना शानदार पकौड़ा बना है, सीम पकौड़ा। तो वीडियो पे बने रहिए। तो फाइनली दोस्तों देखिए मेरा बेटी क्या लेके आ रही है। क्या है ये? झींगा। झींगा का सब्जी। तो देखिए दोस्तों, ये लाई है झींगा कहीं से खरीद के। उधर कितना है? 5 किलो? 3 किलो। 3 किलो। तो देखिए दोस्तों, अब थोड़ा सा आलू पकौड़ा बनेगा। आलू का ये क्या बना रही हो? अब आलू का पकौड़ा थोड़ा सा बनाएंगे। आलू का पकौड़ा। हाँ। तो देखिए दोस्तों, अब थोड़ा सा आलू का पकौड़ा बनाएंगे। ये थोड़ा सा बेसन बच गया है, इसमें आलू का पकौड़ा बनाएंगे। तो वीडियो पे बने रहिए।
कर। बहुत अच्छा है खाना। अच्छा खाना है। हाँ।